जंगल तो अपना है नहीं है, हमारा जंगल है मालदार का है, नरगुना मालदार है, उनका भी माल 250-300 माल उनका भी है। वो बाबा कंडे तक आते हैं, उसके बाद हमारे हैंड ओवर कर देते हैं माल। अगर 20 आदमी का माल है तो 20 आदमी की लिस्ट बनेगी, किस आदमी का कितना माल है, उस हिसाब से वो अपना यानी कि जंगल का जो उनका जंगल है उसकी वो एक फिक्स करते हैं, टैक्स फिक्स करते हैं, वो पर बेडी का टैक्स फिक्स करते हैं और उस हिसाब से हमारे को मालदार को देना पड़ता है।